अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू टीच विद असमत। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, अगर आप एक वीडियो क्रिएटर हैं और आप फ़नी वीडियोस क्रिएट करते हैं तो ये वीडियो स्पेशल आपके लिए है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि आप अपनी वीडियोस के लिए फ़नी साउंड इफ़ेक्ट कहां से डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, हर वीडियो में 50% हिस्सा जो होता है वो होता है साउंड इफ़ेक्ट का, क्योंकि साउंड इफ़ेक्ट के बगैर आपकी वीडियो नामुकम्मल रहती है। आपने बहुत सारी फ़नी वीडियोस को देखा होगा। अगर उनमें से आप मिसाल के तौर पर अगर एक फ़नी वीडियो है उसमें से साउंड इफ़ेक्ट को स्किप कर दिया जाए तो वो आपके सामने अगर आ जाए तो आप यकीनन उसको देखना पसंद नहीं करेंगे। साउंड इफ़ेक्ट वाली वीडियोस को लोग ज़्यादा देखते हैं। बहुत सारे लोगों की ख्वाहिश होती है कि हम भी फ़नी वीडियोस बनाएं, लेकिन उनको ये मालूम नहीं होता कि हमने इसके लिए नॉन कॉपीराइट साउंड इफ़ेक्ट कहाँ से डाउनलोड करने हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपको मुकम्मल तरीका समझाऊंगा कि आपने नॉन कॉपीराइट साउंड इफ़ेक्ट कहाँ से डाउनलोड करने हैं। मेरा नाम है असमत खान। अगर आप चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए, ताकि हम आपस में बार बार मिलते रहें और एक दूसरे को ग्रो करने में एक दूसरे की मदद करें, ना कि टांगे खींचें। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। तो दोस्तों, साउंड इफेक्ट डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपने आना है गूगल प्ले स्टोर पे। यहाँ पर आपने सर्च में लिखना है कॉमेडी साउंड इफेक्ट। इसको लग के आपने सर्च कर देना है। यहाँ पर आपने स्क्रॉल करके यहाँ पर नेगरा कॉमेडी साउंड इफेक्ट यहाँ पर ये लिखा हुआ है, इसको आपने इंस्टॉल कर लेना है। मेरे पास इंस्टॉल है। उसके बाद आपने इसको ओपन कर लेना है। यहाँ से आप इसको बहुत सारे यहाँ पर आप देख सकते हैं साउंड इफेक्ट हैं, और यहाँ से मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ कि कौन कौन से हैं यहाँ पर। For what? I know this yes. You be mumu. What are you running? Here is God. तो दोस्तों, ये देख लिया आपने कितने सारे साउंड इफेक्ट हैं। यहाँ पर जो आप डाउनलोड का ऑप्शन है, यहाँ पर आपने सिर्फ क्लिक करना है, तो एक ही क्लिक के साथ आपके ये डाउनलोड हो जाएंगे। उम्मीद है फ्रेंड आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दें और दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। अपना रखिए बहुत सारा ख्याल। अल्लाह हाफिज़।